Hello guys, let's now talk about discuss of care of ventilated patient। जब पेशेंट वेंटिलेटेड मशीन पर होता है हमें उसकी कैसे लाइफ को सेव करना होता है, कैसे हमें पेशेंट को इन्फेक्शन से बचाना होता है। आज मैं उसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें एंड हम दोस्तों में शेयर करें। चलो दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, में 4 चीज़ों पर स्पेशली ध्यान रखना होता है, जिसको मैं पहले बता देता हूँ आपको। एक होता है क्लैप्सी, दूसरा होता है एसआई, तीसरा होता है वैप, चौथा होता है कोटी। यानी क्लैप्सी की दोस्तों फुल फॉर्म जो होती है वो होती है सेंट्रल लाइन एसोसिएट ब्लड स्ट्रीम इन्फेक्शन। यानी कि कहीं जहाँ पर सेंट्रल लाइन लगी हुई है वहाँ पर इन्फेक्शन तो नहीं होगा, रेडनेस तो नहीं होगा, बस फॉर्मेशन तो नहीं हो रहा है। दोस्तों, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ क्या है कि सर्जिकल साइट इन्फेक्शन, जिसको बोलते हैं एसएसआई। यानी कि हम देखना है जिस जगह पेशेंट सर्जरी हुई है वहाँ पर वाउंड जो है कि जो शोकेज वगैरह तो नहीं हो रहा है, बस फॉर्मेशन तो नहीं हो गया है, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। और तीसरी दोस्तों क्या होती है वेब, जिसको बोलते हैं वेंटिलेटर एसोसिएट निमोनिया। यानी कि हमें देखना पेशेंट को जो ओरल केयर ध्यान से ओरल केयर उसकी प्रॉपर हो रही है नहीं हो रही है, कि हमें ओरल केयर कैसे करनी है। क्लोरोहेक्सिन ग्लूकोनेट सोल्यूशन होता है, उससे हमें डेली पेशेंट की केयर करनी होती है। दूसरी चीज़ क्या होता है कि पेशेंट को हमें जो पेशेंट वेंटिलेटर मशीन पर होता है उसको हमें फाउलर पोजीशन में रखना होता है। तो मेडिसिन करने से पहले हमें पेशेंट जो क्लीन अपने जो है जो अगर ग्लव्स सर्जिकल ग्लव्स पहनने हैं या फिर उसको क्लोर जो है अल्कोहल स्वेब से हमें क्लीन करके पेशेंट की मेडिसिन करनी है। तीसरी जो है अब लास्ट ऑप्शन दोस्तों क्या होता है कि लास्ट जो है वो कोटी, यानी कैथेटर एसोसिएटेड यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन। इससे क्या होता है कि पेशेंट यूटाई होने के बहुत ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं, तो इसलिए हमें पेशेंट की बीटाडीन से डेली उसकी केयर करनी है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें एंड हम दोस्तों में शेयर करिए। चल दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लगे कीप वॉचिंग।